हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मिस्टर सूर्यकांत सेनापति। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड शेयर माय वीडियोज एंड लाइक माय वीडियोज। हाय दोस्तों, मैं आज वॉइस रिकॉर्डिंग इसीलिए नहीं कर पाया कि मैं रोड के साइड में हूं और मेरा कॉलेज भी टाइम भी हो गया है, इसीलिए मैं वॉइस रिकॉर्डिंग करना है। इसीलिए मैं आपसे सबसे माफ़ी चाहता हूँ। और एक बात, आज मैं आईकल का 500 रुपये के फ़ोन अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। आप देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। भाई मैं न्यू यूट्यूबर हूँ, इसीलिए मुझे अच्छा खासा वीडियो नहीं बनानी आती है। जो भी भूल होगा माफ़ कर दीजिएगा। थैंक यू।